पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा से बादल फटने की वजह से जो सूरत हाल सामने आ रही है वो यकीनन दिल दहला देने वाली है। बताया ये जा रहा है कि इस खतरनाक तूफान में 600 से ज़ायद लोग मर चुके हैं और 1000 से ज़्यादा लोग जख्मी पाए गए हैं। क्लाउड बरस्ट गोया लोगों के लिए खतरनाक अजाब बना हुआ है जो कुछ ही मिनट में पूरी की पूरी बस्ती को तोड़ फोड़ कर बराबर कर दे रहा है। पहाड़ों के बड़े बड़े चट्टान और महंगी महंगी कारें कागज के नाव की तरह पानी में तैर रही हैं। गोया खुदा की कुदरत बंदों को इशारा दे रही है कि अब भी वक्त है, मेरी नाफरमानी और कमजोरों पर जुल्म ज्यादती से बाज आ जाओ, वरना याद रखो अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है।